Hello friends, I am Preet Singh. How are you all? I hope you all are well. If you have not subscribed to our YouTube channel AV Education, then subscribe. Videos can reach you. कंप्यूटर में बीप की आवाज क्यों आती है? क्या आपने कभी नोटिस किया है कि जब आप कंप्यूटर चालू करते हैं तो कभी कभी बीप की आवाज आती है? तो आखिर ये बीप क्या होती है? क्या ये कोई एरर है या कंप्यूटर हमें कुछ बताने की कोशिश कर रहा है? आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। बीप साउंड क्या होता है, ये क्यों आती है और बीप की कितनी टाइप्स होते हैं और कौन सी बीप का क्या मतलब होता है? तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। बीप साउंड क्या होता है? सबसे पहले समझते हैं, कंप्यूटर में बीप साउंड एक सिग्नल होता है। यह साउंड कंप्यूटर का बायोस देता है। अब बायोस क्या है? बायोस का फुल फॉर्म होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। जब आप कंप्यूटर ऑन करते हैं तो सबसे पहले बायोस रन होता है और वो चेक करता है रैम सही है या नहीं, कीबोर्ड कनेक्ट है या नहीं, प्रोसेसर सही काम कर रहा है या नहीं। इस प्रोसेस को कहते हैं पोस्ट पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। अगर सब कुछ ठीक है, एक छोटी बीप, अगर प्रॉब्लम है, अलग अलग बीप पैटर्न्स। बीप साउंड क्यों आता है? अब मेन सवाल, कंप्यूटर बीप क्यों करता है? कंप्यूटर बोल नहीं सकता, इसलिए बीप से बताता है। जब कंप्यूटर में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम होती है तो स्क्रीन ऑन होने से पहले ही बायोस बीप के थ्रू एरर बता देता है। मतलब बीप एक एरर कोड है। बीप साउंड कितने प्रकार की होती है? अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, बीप साउंड के टाइप्स। ध्यान रखना, डिफरेंट मदरबोर्ड्स एएम, आई, एवार्ड, फिनिक्स बायोस में बीप पैटर्न अलग हो सकता है, लेकिन बेसिक समझ सेम रहती है। सिंगल शॉर्ट बीप, सिस्टम नॉर्मल है, सब कुछ सही है, नो प्रॉब्लम, कंप्यूटर परफेक्टली वर्किंग। टू कंटिन्यूअस बीप, लगातार बीप। रैम प्रॉब्लम, रैम प्रॉपरली इंसर्ट नहीं है। सॉल्यूशन, रैम निकालकर दोबारा लगाओ, रैम क्लीन करो। 3.2 शॉर्ट बीप्स, मीनिंग पोस्ट एरर, माइनर हार्डवेयर इशू। सॉल्यूशन, सिस्टम रिस्टार्ट करो, हार्डवेयर चेक करो। 4.3 शॉर्ट बीप्स, मीनिंग रैम फेल्यूर। सॉल्यूशन, रैम चेंज करो, स्लॉट चेंज करके चेक करो। 5.4 शॉर्ट बीप्स,
मीनिंग मदरबोर्ड टाइमर प्रॉब्लम। ये सीरियस इशू हो सकता है। 6.5 शॉर्ट बीप्स मीनिंग प्रोसेसर सीपीयू प्रॉब्लम। सॉल्यूशन सीपीयू चेक करो, कूलिंग फैन चेक करो। 7.6 शॉर्ट बीप्स मीनिंग की कंट्रोलर एरर। सॉल्यूशन कीबोर्ड रिप्लेस करो। 8.7 शॉर्ट बीप्स मीनिंग सीपीयू या मदरबोर्ड फॉल्ट। सीरियस इशू 9.8 शॉर्ट बीप मीनिंग डिस्प्ले ऑब्लिक ग्राफिक कार्ड प्रॉब्लम। सॉल्यूशंस जीपीयू चेक करो, मॉनिटर केबल चेक करो। 10.9 शॉर्ट बीप मीनिंग बायोस रैम। 10.9 शॉर्ट बीप्स मीनिंग बायोस रोम एरर। सॉल्यूशन बायोस अपडेट करना पड़ सकता है। बायोस रैम एरर। 10.9 शॉर्ट बीप्स मीनिंग बायोस रोम एरर। सॉल्यूशन बायोस अपडेट करना पड़ सकता है। 11.10 शॉर्ट बीप्स मीनिंग सीमोस एरर। सॉल्यूशन सीमोस बैटरी चेंज करो। 12.11 शॉर्ट बीप्स मीनिंग कैश मेमोरी एरर, रेयर केस। 13 लॉन्ग बीप्स प्लस शॉर्ट बीप combination. Example 1 long plus 2 short display error. 1 long plus 3 short graphics card error issue. Important note: हर मदरबोर्ड का बीप पैटर्न अलग हो सकता है। एग्जैक्ट मीनिंग जानने के लिए मदरबोर्ड मैनुअल चेक करें, मैन्युफैक्चरर वेबसाइट देखें। बीप प्रॉब्लम का सलूशन: अगर बीप आ रही है तो क्या करें? स्टेप बाय स्टेप रैम चेक करें, कीबोर्ड और माउस रिकनेक्ट करें, सीपीयू फैन चेक करें, ग्राफिक कार्ड चेक करें, सीमोस बैटरी चेंज करें, डस्ट क्लीन करें। 70% केसेस में रैम प्रॉब्लम होती है।